आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट। दोस्तों आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं जो कि एक सर्टिफिकेट है जो कि टाइपिंग टेस्ट का है। अगर आप भी टाइपिंग टेस्ट कोर्स फ्री में करना चाहते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि आप टाइपिंग टेस्ट कोर्स को फ्री में कैसे करेंगे। साथ में आप ये भी पता लगा सकते हैं कि आप पर मिनट कितने वर्ड टाइपिंग कर सकते हैं और इस तरह के सर्टिफिकेट को आप कैसे ले सकते हैं। तो इस वीडियो में आप बने रहिए। उससे पहले दोस्तों अगर आप अपने यूट्यूब चैनल CSC डिजिटल सोसाइटी चैनल पर नए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबाएं, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों टाइपिंग टेस्ट फ्री कोर्स आपको करने के लिए सबसे पहले आपको अपना गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है typing.com। जैसे आप लिख के सर्च करेंगे आपके सामने typing.com की एक ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। होम पेज आप देखेंगे तो कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा। सिंपली आपको स्टूडेंट पे चले जाना है। स्टूडेंट में जाने के बाद टाइपिंग टेस्ट का ऑप्शन मिलता है। सिंपली आपको टाइपिंग टेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप टाइपिंग टेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। कॉर्नर में आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको गूगल से आपको अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। जैसे आप गूगल के ऊपर क्लिक करेंगे आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे वेरीफाई कर लेनी है। वेरीफाई करने के बाद आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करके आपको अलाउ बटन पे क्लिक कर देना है। मतलब आप अपनी ईमेल आईडी को एक्सेस दे रहे हैं, यहाँ से आपको अलाउ कर देना है। जैसे आप अलाउ करेंगे दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे आपका होम पेज ओपन हो जाएगा। सिंपली आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप कोर्स देख सकते हैं। सारा कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं। ऊपर में आपको स्क्रॉल करना है। ऊपर में स्क्रॉल करने के बाद आपको टेस्ट का ऑप्शन ऊपर में देखने को मिलता है। सिंपली ऊपर में आप देखेंगे तो आपको एक टेस्ट का ऑप्शन जो कि देखने को मिलता है, तो आपको ऊपर टेस्ट के ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। टेस्ट के ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे देखेंगे टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पे दोस्तों आप 1 मिनट का टाइपिंग टेस्ट ले सकते हैं और 3 मिनट का भी आप टाइपिंग टेस्ट ले सकते हैं और 5 मिनट का भी टाइपिंग टेस्ट आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो सिंपली चलिए दोस्तों हम यहाँ पे 5 मिनट का टाइपिंग टेस्ट पे हम लेंगे और 5 मिनट के सामने स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको एक मैटर जो दिया जाएगा उसको आपको टाइपिंग करना है। इसमें आपकी टाइमिंग भी चलेगी। ऊपर में आप देखेंगे तो 5 मिनट आपको टाइपिंग के मिलेंगे और 5 मिनट में आप जितने वर्ड टाइपिंग करेंगे उसकी स्पीड के हिसाब से आपका सर्टिफिकेट जनरेट होगा। तो चलिए दोस्तों हम इन जितने भी वर्ड यहाँ पे दिए हुए हैं हम फटाफट से 5 मिनट्स में यहाँ पे टाइपिंग करते हैं। कितने मिनट हम यहाँ पे टाइपिंग करते हैं, कितने वर्ड हम 5 मिनट्स के अंदर टाइप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे पहले टाइप कर लेते हैं। जैसे ही आप 5 मिनट्स पूरे होते हैं उसके बाद दोस्तों आपकी टाइपिंग ऑटोमेटिक रुक जाती है। रुकने के बाद दोस्तों आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपने कितने वर्ड कितने मिनट के अंदर टाइपिंग किए हैं। पूरा यहाँ पे आपके कितने वर्ड आपने अभी तक टाइपिंग किए हैं, साथ में आपकी क्या स्पीड है, सारा कुछ आप यहाँ से जान सकते हैं। और नीचे आप देखेंगे प्रिंट सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली आपको प्रिंट सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रिंट सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका सर्टिफिकेट एक PDF में जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीमेंट और यहाँ पे आपका नाम देख सकते हैं और यहाँ पे आपने 5 मिनट्स टाइपिंग टेस्ट जो कि आपने यहाँ पे टाइपिंग करके सर्टिफिकेट जो जनरेट किया है, किस डेट में आपने सर्टिफिकेट को जनरेट किया है। दोस्तों आप इसका लोगो देख सकते हैं, बिल्कुल एकदम लुकेबल सर्टिफिकेट है। तो इसको आप पूरी तरीके से आप बहुत ही कम समय में इस टाइपिंग टेस्ट को कंप्लीट करके आप अपना एक वेरीफाई सर्टिफिकेट को जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों ये जॉब में भी अगर आपको कहीं लगाना हो तो आप वहाँ पे लगा के भी इसको अच्छी तरीके से लगा सकते हैं। जॉब के लिए भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप फ्री में typing.com वेबसाइट की मदद से फ्री में आप टाइपिंग टेस्ट सर्टिफिकेट को कुछ समय में ही हासिल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें और अगर आपको किसी प्रकार का कोई दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम शो हो रहा है तो आप हमें कमेंट जरूर करें ताकि हम उसका सॉल्यूशन आपके लिए कर सकें।